आशिक और महबूब के हवाले से बात की है। दो लैला मजनू कह लें या आशिक महबूब कह लें, दुनियावी बंदे जो चल रहे थे, तो रास्ते में फ़कीर गुजरा ना, तो फ़कीर को जो ना वो उसकी जो महबूबा से जो उसके जो ना वो टक्कर हुई, तो जो महबूब था उसने फ़कीर को धक्का दिया, नीचे गिर गया। अब जो फ़कीर था उसका महबूब रब था, खुदा था। इनका जो दुनियावी इश्क मजाजी था और उसका इश्क हकीकी था, वो दोनों धक्का मार के जब नीचे उसको गिरा दिया सड़क पे, तो खुद सीढ़ियाँ चढ़ के तो ऊपर की मंजिल पे चले गए, छत पर या ऊपर, उधर से जाकर ना वो नीचे गिर गया है। तो वो पूछती है कि ये फ़कीर की बदवा लगी। उन्होंने कहा ये फ़कीर की बदवा नहीं लगी, आपके महबूब ने मुझे धक्का दे के नीचे गिराया और मेरे जो है महबूब ने आपके महबूब को नीचे गिराया।